नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर झनक सकलेचा। जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि हमने एक सीरीज स्टार्ट की है जिसमें हम पोस्ट कोविड प्रॉब्लम्स को लेके कुछ होम्योपैथिक दवाइयां बताएंगे। तो आज उसी सीरीज का ये सेकंड पार्ट है जिसमें हम बात करने वाले हैं पोस्ट कोविड कफ के बारे में। कई पेशेंट कंप्लेन कर रहे हैं कि कोविड के बाद उनकी खांसी नहीं जा रही, तो ऐसा क्यों हो रहा है? देखिए, कफिंग आना या खांसी आना हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम का एक रिफ्लेक्स मैकेनिज्म है जिसके द्वारा जो हमारी छाती में म्यूकस भरा हुआ है उसे बाहर निकाला जाता है। एक और रीज़न है कि हमारी जो सेंसरी नर्व्स होती हैं जो कफ रिफ्लेक्स को ब्रेन तक पहुंचाती हैं वो भी हाइपर सेंसिटिव हो जाती हैं, जिसकी वजह से भी पेशेंट को सूखी खांसी होती है। आपकी रिकवरी डिपेंड करती है कि आपको कोविड के दौरान इन्फेक्शन कितने % हुआ है। अगर आपकी इन्फेक्शन की सीवियरिटी ज़्यादा है तो आपकी रिकवरी में भी उतना ही टाइम लगेगा। कई पेशेंट को तो 4 से 6 हफ्ते भी लग रहे हैं रिकवर होने में। ये थे रीजंस कफ को परसिस्ट करने के। अब कुछ होम्योपैथिक दवाइयाँ बताने से पहले मैं आपको कुछ चीज़ें ज़रूर बताना चाहूँगी जो आपकी रिकवरी में बहुत हेल्प करेंगी। सबसे इम्पॉर्टेंट है रेस्पिरेटरी एक्सरसाइज। कोविड के दौरान जो आपके लंग्स डैमेज हुए हैं उनकी रिकवरी के लिए रेस्पिरेटरी एक्सरसाइज बहुत इंपॉर्टेंट है। आप चाहें तो स्पायरोमीटर का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास स्पायरोमीटर अवेलेबल ना हो तो आप सिंपल डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज करें या फिर अनुलोम विलोम करें। इसके अलावा आप दिन में 3 से 4 बार नमक के पानी के गार्गल करें। आप दिन में 1 बार स्टीम ज़रूर लें और जब भी पानी पिए तो हल्का गुनगुना करके पानी पिए। चलिए अब बात करते हैं मेडिसिन के बारे में। सबसे इम्पॉर्टेंट मेडिसिन है ब्रायना एल्बा 30। अगर पेशेंट को सूखी खांसी हो रही है, पेशेंट हंसते समय या फिर बात करते समय उसकी खांसी बढ़ जाती है, तो ये मेडिसिन बहुत अच्छा काम करती है। इसमें पेशेंट को जब भी खांसता है तो छाती में स्टिचिंग टाइप का यानी कि चुभने टाइप का पेन होता है। उसे इतना पेन होता है कि उसे छाती को सपोर्ट करके रखना पड़ता है। साथ ही पेशेंट गहरी सांस नहीं ले पाता, उसे गहरी सांस लेने में तकलीफ होती है, उसे प्यास भी ज़्यादा लगती है। तो अगर आपको ये सब सिम्टम्स मिल रहे हैं तो आप ब्रायना एल्बा 30 की 2-2 बूंद दिन में 3 बार ले सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन है एंटीमोनियम टार्ट 200। अगर पेशेंट को छाती में कंजेशन बहुत ज़्यादा लग रहा हो, उसे छाती भरी भरी लगती हो, कड़कड़ाहट महसूस होती हो, तो ऐसे पेशेंट एंटीमोनियम टार्ट 200 की 2-2 बूंद दिन में 3 बार ले सकते हैं, उन्हें ज़रूर आराम मिलेगा। एक और मेडिसिन है कैलीबाइक्रोम। इसमें पेशेंट को खांसी बहुत ज़्यादा होती है, उसको बहुत ज़्यादा बलगम निकलता है और जो बलगम निकलता है वो बहुत ज़्यादा स्टिकी रहता है, चिपचिपा रहता है। अगर पेशेंट को छाती में दर्द हो रहा है स्टर्नम वाले पार्ट में और ये पेन शोल्डर तक एक्सटेंड कर रहा है, तो आप आराम से कैलीबाइक्रोम की 30 पोटेंसी में 2-2 बूंद दिन में 3 बार ले सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन है आर्सेनिक एल्बम। आर्सेनिक एल्बम पोस्ट कोविड रिकवरी के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है। अगर पेशेंट को लंबी सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही हो, पेशेंट की राइट साइड छाती में बहुत ज़्यादा पेन हो रहा हो, उसे बहुत कंजेशन सफोकेशन लगता हो, पेशेंट बहुत रेस्टलेस हो जाता हो, अगर वो लेटता हो तो उसकी तकलीफ बढ़ रही हो, बैठता हो तो उसकी तकलीफ ठीक हो जाती है, तो ऐसे पेशेंट में आप आर्सेनिक एल्बम 30 की 2-2 बूंद दिन में 3 बार दे सकते हैं। इसके अलावा और भी कई होम्योपैथिक मेडिसिन हैं जैसे रेस्टॉक्स, ड्रोसेरा, बेलाडोना, स्पॉन्जिया, फॉस्फोरस। इन्हें हम पेशेंट के सिम्टम्स के अकॉर्डिंग डिसाइड करके फिर देते हैं। जो बताई हुई मेडिसिन हैं उन्हें अगर आप 3 से 4 दिन तक लेते हैं तो उनसे आपको आराम ज़रूर मिलेगा। आज के वीडियो में बस इतना ही। कैसा लगा आपको ये वीडियो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर, बी हेल्दी एंड सेफ। थैंक यू सो मच।